मैं अपना इंट्रोडक्शन एक शायरी के थ्रू देना चाहूँगा। अक्सर मैं उसे चांद और अपना उसकी उसके नाम को लेकर लिखता हूँ। तो वो समझती हैं कि मैं एक चांद हूँ, वो समझती हैं कि मैं एक चांद हूँ, पर उन्हें क्या पता कि चांद में भी कुछ दाग हुआ करता है। माना माना कि बिखेरती होंगी अपनी चांदनी को रातों में, माना कि बिखेरती होंगी वो अपनी चांदनी को रातों में, पर उनका वजूद ही क्या है, रोशनी तो शमसे शायर से मांग लाती है। एक और चांद पे लिखी थी मैंने कि तुझे देखकर चांद भी रुखसत हो चला, तुझे देखकर चांद भी रुखसत हो चला, कहने लगा कि पर्दा हो जाऊंगा तेरे बेपर्दा हो जाने के लिए। अक्सर मैं अपनी कहानियों को एक शायरी का अंदाज दिया करता हूं, तो कहानी कुछ ऐसी है कि हाँ मैं तुमसे अनजान हूं, टाइटल है हाँ मैं तुमसे अनजान हूं। तो कहानी स्टार्ट करते हैं। हाँ मैं तुमसे अनजान हूं, हाँ मैं तुमसे अनजान हूं, तुम्हारी कहीं अनकहीं, तुम्हारी पसंद नापसंद, तुम्हारी सूझबूझ से परे, इन सभी बातों से हाँ मैं तुमसे अनजान हूं। थी वो मेरी पहली मुलाकात, थी वो मेरी पहली मुलाकात, आपकी वो आखिरी, रह गई थी कुछ बातें अधूरी, बिगड़ता मौसम बना रहा था दोनों के बीच की दूरी, बस नाम ही तो पूछ पाया था मैं आपका, बस नाम ही तो पूछ पाया था मैं आपका, और कहा था कि कभी फुर्सत मिले तो मुझे भी बता जाना, तब तलक मैं भी जान लूंगा आपको। माना माना कि पूरी तरह नहीं जानते आपको, कभी फुर्सत मिले तो मुझसे भी कुछ बातें करके देखो, आपके ख्वाबों को पढ़ लेंगे आपके पास आकर, कभी सोने से पहले हमारा नाम लेकर तो देखो। इसलिए उससे बातें थोड़ी स्टार्ट हो गई थी, और ये स्टोरी है योर कोट्स की, और मेरा जो पहला परफॉर्मेंस था पहली मुलाकात पे था, और वो आखिरी मुलाकात पे बोली थी, तो उससे बातें स्टार्ट हो गई थी। तो मैंने कहा कि तुमसे बातें करना मेरे लिए एक आदत सी बन गई है, तुमसे बातें करना मेरे लिए एक आदत सी बन गई है, तुम्हारी वो मुस्कुराहट मेरे लिए एक चाह सी बन गई, जब मिली थी तुम मुझे तो एक कहानी का अंजाम बन गई थी, आज मिली हो तुम मुझे फिर से तो एक अलग सी पहचान बन गई। सोचा था सुनाऊंगा मैं ये कहानी कभी उसके सामने, जब मिलेगी वो मुझे किसी रोज किसी बहाने, एक तस्वीर सी बना रखी है दिल में उसकी याद भी, देख लेता हूँ जब कभी वो पास नहीं रहती, अनजान हूँ मैं उससे आज भी, बस इसी बात की तकलीफ रहती है आज भी, हाँ मैं तुमसे अनजान हूँ। अभी कल ही मैंने एक शायर लिखा है, यूं तो वफाओं का नाम कभी लिया नहीं करते, यूं तो वफाओं का नाम कभी लिया नहीं करते, जाम में इश्क का घोल कर कभी पिया नहीं करते, कहीं बदनाम ना हो जाए ये मोहब्बत हमारी, कहीं बदनाम ना हो जाए ये मोहब्बत हमारी, इसलिए उनका नाम कभी लिया नहीं करते। शुक्रिया।